हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एक लाइटिंग स्ट्रॉम इंट्रो यूट्यूब वीडियोस के लिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए हम एक बार उसका रिव्यू देख लेते हैं। हम ये ऐसा बनाने वाले हैं अभी। आपको उसके लिए एक काइन मास्टर नाम की एप्लीकेशन लगेंगी, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। आपको उससे ऑन करना होगा। उसे ओपन कीजिए और आप प्लस पे क्लिक कीजिए और फिर आप 16.9 चूज़ करिए। उसके बाद आप क्लिक कीजिए मीडिया पे। उसके बाद आप बैकग्राउंड पे क्लिक कीजिए और आप चूज़ करिए ब्लैक बैकग्राउंड। ऐसे ओके कर लीजिए और आप इसे चूज़ कीजिए 5 सेकेंड्स का है ये, और आप चूज़ कीजिए 7 सेकेंड 8 सेकेंड्स तक। सिंपली इसे ओके कर लीजिए और आप इसे थोड़ा सा पीछे लीजिए और फिर लॉयर पे जाइए, मीडिया पे क्लिक कीजिए और फिर आप अब एक इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है वीडियो की, वो वीडियो आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और फिर आप लॉयर पे क्लिक कीजिए और फिर इफेक्ट पे क्लिक कीजिए और गेट मोर पे क्लिक कीजिए। गेट मोर पे क्लिक करने के बाद आप थोड़ा नीचे जाइए, नीचे स्क्रॉल कीजिए, फिर आपको दिखेंगे वहाँ पे VHS रिवाइंड, उस पर क्लिक कीजिए और फिर इसको इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ से मैंने इंस्टॉल करके रखी भी है। इंस्टॉल करने के बाद इसे यहाँ से चूज़ कर लीजिए, इस पर क्लिक करके इसे ओके कर लीजिए और फिर इसे थोड़ा सा छोटा कर लीजिए और इसे 4 सेकेंड्स तक रखिए और इसे ओके कर लीजिए। इसे आप थोड़ा सा पीछे लीजिए, इसे थोड़ा सा छोटा कर लीजिए, फिर आप सेटिंग्स में जाइए और इसकी स्पीड आप पूरी 100 कर दीजिए और इसे ओके कर लीजिए। मैं आपको एक बार प्ले करके बताता हूँ। आप पूरे शुरू में जाइए और लॉयर पे क्लिक कीजिए और फिर मीडिया पे क्लिक कीजिए और फिर आप एक वीडियो चूज़ कीजिए, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और फिर आप क्लिक कीजिए ब्लेंडिंग पे और फिर आप थोड़ा ऊपर करने के बाद आपको दिखेंगे स्क्रीन, उस पर क्लिक करके ओके कर लीजिए। फिर आप शुरू में जाइए और फिर से मैं आपको एक बार प्ले करके बताता हूँ। तो ये देखिए कितना ज़बरदस्त दिख रहा है ये। इसे आप 4 सेकंड तक करिए और लॉयर पे जाइए और टेक्स्ट पे जाइए। यहाँ पे आपको जो भी नाम चाहिए आप वो नाम लिख सकते हैं। मैंने फॉर एग्जांपल लिखी टेक्निकल स्टफ, इसे नीचे उसके लगा लीजिए और फिर आप चाहे तो आप फ़ॉन्ट भी चूज़ कर सकते हैं। ए पे क्लिक कीजिए और आप यहाँ से कोई भी फ़ॉन्ट ले सकते हैं और आप चाहे तो आप बाई भी कर सकते हैं वहाँ से शॉप से। फॉर एग्जांपल मैंने ये ले ली, फिर आप इसे थोड़ा छोटा कर दीजिए और इन एनिमेशन पे क्लिक कीजिए और इसे फेड कर लीजिए और इसे 0.5 तक कर लीजिए। सिंपली इसे ओके कर लीजिए। मैं आपको एक बार प्ले करके बताता हूँ। तो ये देखिए हमारा बहुत ही ज़बरदस्त इंट्रो बन चुका है। आप इसमें वीडियो फेड आउट ऑन कर लीजिए और इसे थोड़ा कम कर लीजिए। सिंपली इसे ओके कर लीजिए। अब इस शुरू से मैं आपको एक बार फिर से
थोड़ा सा पीछे जाइए आप। तो गाइस आई होप गाइस आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन में क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, तो आपको हमारे सारे अपलोड के अपडेट्स आ जाएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।